टॉप 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट नेचर। नंबर 1, क्या आपको पता है कि नाइट्रोजन प्राप्त करने के लिए कुछ पौधे मांस भी खाते हैं। इनका भोजन कीड़े भी होते हैं, जैसे विनस ट्री, फ्लाइट रेप, पिचर प्लांट। नंबर 2, क्या आपको पता है कि मधुमक्खियों को 1 किलो शहद बनाने के लिए 40 लाख फूल का रस चूसना पड़ता है। नंबर 3, क्या आपको पता है कि वैज्ञानिक आज तक ये नहीं जान पाए हैं कि डायनासोर का रंग कैसा था। नंबर 4, क्या आपको पता है कि वायु चलती है तो कभी आवाज नहीं करती है, वह तब आवाज करती है जब किसी वस्तु से टकराती है। नंबर 5, क्या आपको पता है कि जब पानी से बर्फ बनता है तो लगभग 10% पानी उड़ जाता है, तभी फ्रिज में रखे ट्रे पर बर्फ जम जाती है।